जी सर, कल रात को 9 साढ़े 9 बजे के करीब एक धमाका सुनने में आया है जिसका सोशल मीडिया पे ट्रेंड बन चुका है। क्या है मामला? कुछ खोजबीन में कुछ सामने आया है? कल शाम को 9 साढ़े 9 बजे एक धमाका हुआ था। धमाका सुनकर हमारी टीम एरिया में निकली, लोगों से पता किया, हॉस्पिटल से पता किया, लेकिन उस धमाका का अब तक कोई पता नहीं चला है। इस बारे में ना ही किसी प्रकार की जान माल का नुकसान हुआ है। और इस बारे में मैं लोगों से ये अपील करता हूँ, अगर कोई सूचना हो तो बताएं। सर क्या लगता हाँ जी, जो धमाका हुआ था, आपने अभी कहा कि मैं और मेरी टीम पूरे सफेदों में रात को घूमते रहे हैं जी। क्या नजर आया आपको? हमारी करीब हम 2-2.5 घंटे एरिया में घूमते रहे, लेकिन किसी प्रकार की कोई सूचना हमारे को नहीं मिली। जान माल की कहीं भी कोई सूचना नहीं थी। जिस बारे में मैंने अफसर वालों को बताई थी कि ऐसे ऐसे धमाका हो गया, तो अफसर वाला ने भी कहा भाई अब कोई सूचना आई हो, तो अब तक कोई किसी प्रकार की जान माल की कोई सूचना नहीं है। जिस संबंध में रात को ही हमारी 2-3 टीम सारा एरिया में निकाल दी थी, लेकिन किसी भी प्रकार की जान माल की कोई सूचना नहीं मिली है। यानी धमाका किस चीज़ का था, इसका अभी पुख्ता सबूत अपने को नहीं पता चला है। अब तक ये पता नहीं चला ये धमाका कैसा था। आवाज तो आई थी सर। हाँ, धमाका की आवाज आई थी। आपका अनुभव क्या कहता है, किस तरह का धमाका हो सकता है? शुरुआत में तो यही था जी कि कहीं आसपास टायर फटा हो, लेकिन टायर की भी कोई देखने के बाद टायर भी आसपास कहीं नहीं मिला। दूर दूर के गांव में भी इसकी आवाज़ सुनी गई है। हाट गांव की बात करें, चाहे मतलोडा तक की बात करें, इधर जयपुर गदले की भी बात करें, तो वहाँ भी इसकी आवाज़ सुनाई दी गई है सर। जी, इस संबंध में मैंने SHO सदर से बात की थी। SHO सदर ने भी पता किया था, लेकिन उसको वहाँ भी किसी प्रकार की कोई सूचना नहीं मिली। यानी आपके गृह क्षेत्र के अंदर इस तरह की कोई घटना आपको देखने को नहीं मिली? ठीक। शहरवासियों से ग्रामीण वासियों को मैं लोगों से यही अपील करता हूँ, अगर इस धमाके के बारे कोई किसी प्रकार की सूचना मिलती है, कोई नुकसान वगैरह जान माल की हानि होती है, तो नज़दीकी पुलिस स्टेशन में बताएं, ताकि इस घटना को लेकर अमल किया जा सके। जी। धन्यवाद सर।